मुस्तकीम अमजद कादरी। आज का जो मौजू है वो है खांसी। खांसी जो कानून मुफरद अज़ा में 3 किस्म की होती है। पहली असाबी, दूसरी जो गर्मी वाली वुदी और तीसरी उजलाती। जो असाबी ये तकरीबन ज़्यादा बच्चों में होती है। इसमें पेशाब सफ़ेद कलर का आता है, ज़्यादा आता है, आंखें सफ़ेद, ज़ुबान भी सफ़ेद होती है, खांसते बाज़ का तो उल्टी भी आ जाती है। ये बच्चों को ज़्यादा होती है। बच्चों को तो मूंगफली खिलाते रहें तो तकरीबन ये उससे ही ठीक हो जाते हैं। तो उसके लिए जो हमारा नुस्खा है कानून मुफरद अज़ा का वो है तुख्म प्याज 50 ग्राम, दालचीनी 50 ग्राम, काकड़ा सिंगी 100 ग्राम, सबको पीस लें और इसमें शहद मिलाकर आधा चम्मच चटाएँ सुबह शाम। और दूसरी जो खांसी है उसमें गुदी, उसमें ज़ुबान सुरख, पेशाब पीला, इसमें गर्मी होती है, बलगम नहीं होती, इसमें जमाव भी नहीं होता। इसके लिए एक आसान सा नुस्खा है कि आप हल्दी, मुलट्ठी, सौंफ, बरग बांसा और गूंद कीकर, ये पाँचों चीज़ें हम वज़न ले लें और साफ़ करके बारीक पीस लें। आधा चम्मच सुबह दोपहर शाम खाएं। इंशाल्लाह 2-4 खुराकों से ही सुकून हो जाएगा। या इसके लिए आप ये भी कर सकते हैं, अगर मूली अवेलेबल हो तो मूली को कद्दूकश करके रात को रख लें, या 9-10 इंच की मूली को वह छोटे छोटे टुकड़े करके रख लें और सुबह इसमें दही या शक्कर चीनी मिलाकर भी खाएं तो इंशाल्लाह 15 दिन में गुदी जो खांसी है उससे भी आराम आ जाता है। तीसरी खांसी है खुश्की वाली। इसमें तेज़ाबियत बहुत ज़्यादा होती है, इसमें सांस भी तंग हो जाता है, बलगम कम होती है, री गैस होती है, बलगम खारिज नहीं होती बल्कि चिपक जाती है। तो इसके लिए भी एक आसान सा इलाज है जो कि बरग बांसा और गुल बनफशा और सौंफ, ये 3 चीज़ें इसको बराबर वज़न पीस कर रख लें और इसकी छोटी चाय वाली आधी चम्मच सुबह दोपहर शाम लें। और बलगम खारिज करने के लिए, पतला करके खारिज करने के लिए इसके साथ एक और नुस्खा वो भी बनाकर खाएं। तुम्मा, सुर्ख राई, अस्तखदूस और बसफाइज, ये चारों चीज़ें आपको पंसार स्टोर से आसानी से मिल जाएंगी। आप जैसे ही नाम बताएंगे वो पंसारी आपको दे देगा। इसको बराबर वज़न पीस कर 1 ग्राम गर्म पानी से 3 या 4 बार दिन में लें। इंशाल्लाह इसके इस्तेमाल से जो ये तेज़ाबी उजलाती खांसी है ये इंशाल्लाह इससे सुकून और आराम आ जाएगा। आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी करें और जो बेल वाला बटन उसको प्रेस कर दें ताकि मेरी आने वाली वीडियो आपको मिलती रहें। और दूसरे दोस्तों को भी शेयर करें ताकि उनको भी इससे फ़ायदा हो और वो भी फ्री में अपना इलाज करवा सकें। और जो दोस्त चेकअप करवाना चाहें वो मेरे व्हाट्सएप पे रब्ता कर लें। व्हाट्सएप का नंबर इस पर दिया हुआ है, उस पर अपना जो है ना पहला पेशाब सुबह वाला वो किसी शीशे की बोतल में करके मुकम्मल पेशाब करें और उसकी करीब से 2-3 तस्वीर बनाकर मुझे सेंड करें और अपनी ज़ुबान की मुंह खोलकर फ्रंट कैमरे से उसकी भी तस्वीर बनाकर नज़दीक से तस्वीर बनाकर वो भी सेंड करें और फिर मैं उसके मुताबिक इंशाल्लाह आपको मशवरा दूंगा और इलाज भी बताऊंगा। बहुत शुक्रिया।